नमस्कार, मैं रुक्मणी और आप देख रहे हैं खबर आसनसोल, स्पॉन्सर्ड बाय ग्रुप्स फैशन एंड को स्पॉन्सर्ड बाय एसके इन्फोकॉम। ग्रुप्स फैशन, एसके इन्फोकॉम। मंत्र से सारा वर्ष भूत को बरगाछ में बांध कर रखा जाता है, सिर्फ वर्ष के एक दिन छूट दी जाती है, यानी कार्तिक मास के अमावस्या से एक दिन पहले भूत चतुर्दशी की रात आसनसोल मोहशिला स्थित बसंती माँ के मंदिर में माँ काली की आराधना कर भूतों को सिवा भोग दिया जाता है। हाँ, कुर्सी। ভূত চতুর্দশী পূজাটা কেন করা হয় এখানে? ভূত চতুর্দশী এখানে আমার বাবা ছিলেন, ভূত চতুর্দশী দিনে আমাদের এখানে ভূতদের ছাড়া হয়। সেদিন ওরা বছর একটা দিনই ওরা স্বাধীন হয়, ওদের মন্ত্রপুক্ষে ওদের সব বাধা থাকে, ওই একটা দিন ছাড়া থাকে। ওদের এখানে ভোগ দেওয়া হয়, আমাদের এখানে পঞ্চমুখী আসন আছে, এই আসনেতে ওদের রাত্রে ভোগ দেওয়া হয়। ওদের জন্য আলাদা একটা রান্না থাকে, ওদের ভোগ দেওয়া হয়। কী নাম ভোগের? ভোগের নাম ওটা ওদের জন্য একটা তৈরি হয়, ওদের খাওয়ার জন্য কারণ টারণ থাকে, তার মধ্যে কারণ থাকে, মাংস থাকে, ওদের একটা স্পেশাল ভোগ ওটা দেওয়া হয়। রাত্রে চারবার পুরো ভোগ দেওয়া হয়, ওই চারবার ভোগ এই গাছতলায় বটগাছের তলায়। এখানে এটা আগে আদি শ্মশান ছিল, এই শ্মশানটা এখন পিছনে চলে গেছে। ভোগের প্রথাটা যেটা আছে আমার বাবার আমল থেকে সেটা এখানেই দেওয়া। শ্মশানটার নাম কী ছিল? বনমালী ভট্টাচার্য, আমার বাবার নাম। শ্মশানের নাম কী ছিল? শ্মশানটা হচ্ছে পিয়ালবেড়া শ্মশান। এই আসানসোল গ্রামের লোক তাদের সব এখানে মরা পুরানো হতো। মানে বনমালী বছর কবের থেকে এই তন্ত্র সাধক করতো? এটা আমার বাবা ছিলেন বামদেবের শিষ্য, বাবার নাম বনমালী ভট্টাচার্য, উনি এখানে সেই শ্মশানে সাধনা করতেন। তারপরে এই কালী মন্দির প্রতিষ্ঠা হয়, সেই প্রতিষ্ঠা করে এই শ্মশানেতেই এদের ভোগ দেওয়া হয়। আগে এটা বাইরে দেওয়া হতো নিমতলাতে শ্মশানে, তখন পাশে ছিল, সেই শ্মশানটা এখন তিন নম্বর কলোনিতে চলে গেছে, এখন ওইখানেই দাহ করা হয়েছে। কালী পূজা আগের দিন পুজো করা হয়? কালী পূজার আগের দিন ভূত চতুর্দশী, ওই দিনই এখানে পূজা করা হয়। ওদের ভোগ রান্না হয় আলাদা করে, ওখানে চারপাশ ভোগ দেওয়া হয় ওই গাছের তলায়, ওইখানে সেবাভোগ দেওয়া হয়। সেবাভোগ মানে কি? সেবাভোগ হচ্ছে ওদের এই ভোগ সেবা রূপে খেয়ে যায়, মানে শিয়ালের রূপে। শিবানী শঙ্করী বলে আমাদের একবার শিব ছিল, ইয়ে আপনার কী বলে ওই শিব শিয়াল ছিল, ওই শিয়ালেরই ভোগ হতো, ওরা শাখার রূপে ওটা খেয়ে যেত, ওটা ওদেরই গ্রহ। এটার একটা মানে কি? যদি মানুষ কুকুরে খায়, কুকুর খেলে তো মাংস সব সময় স্টেটে খাবে, কিন্তু ওরা কি, ওরা খাপ ছাড়া যেটা আসল দিন সেটাই খাবে, কিন্তু কারণ দিয়ে ওটাকে পুজো করতে হবে, ওরা খায় ওখানে। আর যদি কুকুর খেয়ে নেয় বুঝে বুঝে নেবে কি এটা কুকুরে খেয়ে, আর যদি ওদের হাতে খাওয়া হয় তো খাপ ছাড়া খায়, পাতা চেটে কোনোদিন খাবেন। আর এমনই সেদিন একটা আবহাওয়া থাকে, কুকুরও সেদিন আসে না, সেই দিনকে কুকুরও এখানে ঢুকে না, ভোগ ভোগের সময় থাকে। আর যদি ভোগ না নেয় তাহলে মনে করে কিছু অচুট হয়ে গেছে, নিশ্চয় হবে রান্না করতে হবে। এখন পুজো কারা করছে? পুজো এখন আমার তো বয়স হয়ে গেছে, এখন ছেলেরা করে ভাইরা করে। কালী পুজোর সময় কি পুজো করবে? বাবা করতেন, বাবার পরে আমার দাদারা ছিলেন ওনারা করতেন, ওনার পর এখন আমরা দু ভাই করু। আমার এখন শরীর অসুস্থ। আপনার নাম? আমার নাম সোমনাথ ভট্টাচার্য। बिजली के तार के चपेट में आने से 50 वर्षीय शंकर दास की घटना स्थल पर ही मौत हो गई। घटना नदिया के चापड़ा थाना अंतर्गत वृतिहुता ग्राम की बताई जा रही है। बिजली विभाग की लापरवाही के कारण
तार नग्न अवस्था में टूटी पड़ी थी, जिसके चपेट में शंकर खेती करते जाते वक्त आ गए। कुल्ला कुल्ला फोट कुल्ला फोट कुल्ला सब फोट कुल्ला लिए पुलिस वाले सांडा बना लो हम लोग सारा ये लोग बना चले सेज बाजी का हम लोग क्या कर रहे हैं ऐसा छोड़ लगा लो सोचे ऐसा बताइए तो एक काम काम में नहीं और भी बारह साल के दो पूजा पंडाल का उद्घाटन करने पहुंचे पश्चिम बंगाल के राज्यपाल जगदीप धनखड़ ने पत्रकारों के सवाल का जवाब देते हुए कहा कि उनके और उनकी पत्नी के द्वारा खत लिखे जाने पर मुख्यमंत्री ने उन्हें परिवार सहित अपने घर की काली पूजा में आने का निमंत्रण दिया है। इस बयान के बाद उम्मीद जताई जा रही है कि राज्यपाल और राज्य सरकार के बीच खाई पटेगी। श्री जगदीप धनखड़ एवं फर्स्ट लेडी सुधीर सरकार हमारे मध्य उपस्थित होरण दिए बरण कर मध्य उपस्थित हो माननीय राज्यपाल श्री जगदीप धनखड़ एवं फर्स्ट लेडी सुधीर सरकार এক খুশির মুহূর্ত টু ইনফর্ম উত্তরিয়া বাই जिसका डिसाइपल इतना ऊंचा बढ़ गया वो व्यक्ति कितना महान होगा और वो यहाँ कनकनी है। मैं आप सब लोगों को शुभकामनाएं देने आता हूँ, आप लोगों का आशीर्वाद प्राप्त करने आता हूँ और धन्यवाद देता हूँ कि मुझे ईश्वर ने यह सौभाग्य दिया कि मुझे ये दायित्व मिला। सर यहाँ का पूजा का कोई राजनीतिकरण हो गया है, यहाँ का जो चेयरमैन है आपके आने से वो ये पूजा कमेटी से जो कमेटी में थे वो रिजाइन कर दिया। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, मैंने माननीय मुख्यमंत्री जी को कुछ दिन पहले पत्र लिखा और मैंने उनसे अनुरोध किया कि 29 तारीख को मैं उनके यहाँ आना चाहूँगा। वो एक ऐसा दिन है जो भाई बहन के लिए बहुत खास है। वो नॉर्थ बंगाल के दौरे पर गई हुई थी। पत्र में मैंने और मेरी धर्मपत्नी ने उनसे आग्रह किया कि हम दोनों 29 अक्टूबर को आपके निवास पर आना चाहते हैं, जो समय आपको उचित लगे हमें बताइए। पश्चिमी नॉर्थ बंगाल के दौरे के बाद वो आई, उनका मुझे पत्र प्राप्त हुआ। उन्होंने मेरे को और मेरी धर्मपत्नी को 27 अक्टूबर को अपने घर पर जो पूजा है उसके लिए आमंत्रित किया है और उनके यहाँ पूजा 1978 से चल रही है। मैं और मेरी धर्मपत्नी अत्यंत प्रसन्न हैं कि कल हम उनके यहाँ पूजा पर जाएंगे और 51st है। मैं समझता हूँ कि माननीय मुख्यमंत्री के इस व्यक्तिगत पत्र के बाद और हम दोनों को वहाँ बुलाने के लिए कहने के बाद और हमने स्वीकार किया है, हम नतमस्तक हैं। मुझे और किसी प्रश्न के जवाब देने की आवश्यकता नहीं है। वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का। क्रू
कपड़ों की दुकानों की भरमार है, लेकिन रूप फैशन की बात ही कुछ और है। यहाँ लेडीज के लिए ऑल टाइप ऑफ साड़ी, लहंगा, कुर्ती, प्लाजो, गाउन, सूट, ऑल टाइप ऑफ जींस। वही जेंट्स के लिए फॉर्मल शर्ट, पैंट, टी शर्ट, बरमूडा, जींस मुनासिब कीमतों पर उपलब्ध है। साथ ही साथ पूजा ऑफर में 20% तक की छूट और अट्रैक्टिव गिफ्ट्स तो आज ही आए। हमारा पता है मुर्गा सॉल, जीटी रोड ऑपोजिट मालती मंगल प्लाजा, आसनसोल। वीवो, ओप्पो, जियोनी, सैमसंग, नोकिया, एप्पल जैसे ब्रांडेड नॉन ब्रांडेड एंड्रॉइड मोबाइल या आईफोन लेनी है तो आज ही आए एसके इंफोकॉम में। एसके इंफोकॉम, नाम सबसे ज्यादा, दाम सबसे कम, साथ ही है फाइनेंस फैसिलिटी। इसके अलावा यहाँ पुराने फोन एक्सचेंज कर नए फोन खरीदे बिल्कुल वाजिब दरों पर। ध्यान रहे, हमारे यहाँ सर्विस की फैसिलिटी भी उपलब्ध है। तो इतनी सारी सुविधा जब एक ही इंफोकॉम में हो तो कहीं और क्यों जाना। आज ही आना एसके इंफोकॉम, सरकारी मान्यता प्राप्त विश्वसनीय प्रतिष्ठान। एसके इंफोकॉम, अ कंप्लीट मोबाइल शोरूम, एमसी रोड, इतवारी मोड़। ग्लोबल वार्मिंग के कारण धरती धीरे धीरे तपती जा रही है और कई जानलेवा बीमारियों से लोग पीड़ित होते जा रहे हैं। आज पूरा विश्व ही प्रदूषित वातावरण के कारण दिन प्रतिदिन खतरे की ओर बढ़ता जा रहा है। आइए हम सब मिलकर रन ले आसनसोल को इस खतरे से बचाएं। आसनसोल नगर निगम की ओर से अनुरोध किया जा रहा है कि आप सभी दुकानदार, थोक विक्रेता एवं खुदरा विक्रेता या होकर पॉलिथीन या प्लास्टिक का व्यवहार ना करें। आसनसोल नगर निगम इलाके में पॉलिथीन या प्लास्टिक की थैलियों का निर्माण, भंडारण, बाहर से मंगवाना, बेचना एवं परिवहन करने पर पूर्णतः रोक है। मात्र 50 से ज्यादा माइक्रोन की प्लास्टिक व पॉलिथीन ही व्यवहार में लाएं। अपने शहर को स्वच्छ एवं साफ रखने के साथ साथ अपनी सेहत का भी रखें ख्याल। सार्वजनिक स्थानों पर पान, मसाला, गुटखा, धूम्रपान व्यवहार ना करें। आसनसोल नगर निगम प्रशासन की ओर से आप सभी से अनुरोध किया जा रहा है कि आसनसोल को प्रदूषण मुक्त बनाने के लिए ज्यादा से ज्यादा संख्या में पेड़ पौधे लगाएं और अपने आसपास के क्षेत्रों को साफ सुथरा रखें। तालाब, नदी एवं नालियों में कचरा ना फेंकें। कूड़ा कचरा निर्दिष्ट कूड़ेदान में ही फेंकें। और वायु एवं ध्वनि प्रदूषण नियंत्रण के लिए सरकारी निर्देशों का पालन करें। आइए हम सब मिलकर प्रण ले क्लीन आसनसोल, ग्रीन आसनसोल। सिटी स्टाइल, अ कंप्लीट फैमिली शोरूम। पूजा के आगमन पर सिटी स्टाइल दे रहा है धमाकेदार ऑफर। लेडीज, जेंट्स, किड्स वेयर के नए कलेक्शन के साथ लाभ उठाएं आकर्षक ऑफरों का। मात्र 300 रुपए की खरीदारी करने पर आप जीत सकते हैं एक चमचमाती कार, बाइक, रेफ्रिजरेटर, टीवी, इसके अलावा और भी बहुत कुछ। साथ ही 2000 से लेकर 30,000 रुपए तक की खरीदारी करने पर पाएं निश्चित उपहार। तो इस बार पूजा में मचाए धमाल सिटी स्टाइल के आकर्षक ड्रेसों के साथ। सिटी स्टाइल, ट्रैफिक मोड, जीटी रोड, आसनसोल। शुक्रवार रात सीतारामपुर भांड्रा सार्वजनिक काली पूजा कमेटी के प्रतिमा अनवरण व मंडप उद्घाटन केंद्रीय मंत्री श्री बाबू सुप्रियो द्वारा फीता काटकर संपन्न हुआ। सर्वप्रथम बाबू सुप्रियो ने मां की प्रतिमा पर पुष्प चढ़ाकर वंदना किया। तत्पश्चात कमेटी की ओर से तिलक लगाकर और पुष्प भेंट कर उन्हें सम्मानित किया गया। बाबूदा लोगों के आग्रह पर हर बार की तरह बांग्ला भजन मंगल दीप जले गाने के बाद उपस्थित लोगों व भांड्रा सीतारामपुर नागरिक वृंद को काली पूजा और दिवाली की शुभकामनाएं दी। इस मौके पर अमित गोराई, केशव पोद्दार, मोहम्मद इब्रार अहमद, सुभाष डिब्रेवाल, निर्मल गुप्ता मधेशिया, राजा केसरी, अजय पासवान, सुभाष पिलानी वाला, अरिजीत राय, असीत हाजरा, संतोष वर्मा, ललन मेहरा, शंकर यादव, कंचन सिन्हा, राजेश शर्मा और पूजन कमेटी के बापादित्य मंडल और सभी सदस्यों की उपस्थिति में उद्घाटन कार्यक्रम संपन्न हुआ। Thank you.
बकरी को खिलाने के लिए पत्ता तोड़ना पड़ा भारी। मालदा के गाजोल थाना अंतर्गत मलाई डांगा के खेतू मंडल और तुलान मंडल पर जानलेवा हमला किया गया। फिलहाल दोनों का इलाज स्थानीय अस्पताल में चल रहा है। खेतू के भाई ने कहा कि सुबह गाज से ये पत्ते तोड़ रहे थे कि उसी वक्त उनके चचेरे भाई भतीजा पहुंचकर उन्हें रोकने लगे, जिस कारण दोनों में कहासुनी होने लगी। फिर चचेरा भाई उपेन मंडल और उनके बेटों ने धारदार हथियार से उन पर हमला कर दिया। फिलहाल पुलिस घटना की तफ्तीश कर रही है। ছাগলের পাতা খাওয়ার জন্য এত মোটা ডাল একটা কেটেছিল, এই কেটে নিয়ে মোটামুটি বাড়িতে গিয়ে হামলা করে মারপিট এগুলো আরম্ভ করেছে। ভজলে বেড়েছিল গোটার মুখে ভাইটাকে পিটাল মারেছে উপেন মণ্ডল আর চিরঞ্জিৎ প্রসেনজিৎ মণ্ডল আর চিরঞ্জিৎ মণ্ডল। কত যন্ত্রপাতি দেওয়া হয়েছে, একটা পাওয়া গেছে গুপ্তি। কী কী পাওয়া গেছে? একটা গুপ্তি পাওয়া গেছে। আচ্ছা, রড পাওয়া যায়নি, রডগুলো নিয়ে পালাই গেছে। আচ্ছা, কই তো কেন কাটবি তোমরা গাছ? আচ্ছা, এই বলেই মাটবি গাছটা কাদের ছিল? ওটা কি গাছ? দুইজনের জমিতে আছে, জমি মাপজোক নাই, দুইজনে ও কাটে খাওয়াই আমরাও খাওয়াই। আজকে লিয়ে বাস ইতনাহি, কল ইসি সময় ইসি চ্যানেল পর ফির হোগি আপসে মুলাকাত। তব তক কে লিয়ে হামে দিজিয়ে ইজাজত, নমস্কার।